जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं अंजलि नारायण नैवेद्यम में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर पॉपकॉर्न्स। तो आइए शुरुआत करते हैं। पनीर पॉपकॉर्न्स बनाने के लिए हमने लिया है 200 ग्राम पनीर। पनीर को हमने बहुत छोटे छोटे पीसेस में काट लिया है। मैदा, कॉर्नफ्लावर, आमचूर पाउडर, काली मिर्च, लाल मिर्च, चाट मसाला, हरा धनिया, हरी मिर्च, ब्रेड क्रम्ब और नमक। अब हम एक बड़ा बोल लेंगे, इसमें हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच मैदा, 2 चम्मच हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, काली मिर्च, आमचूर पाउडर, 1 चम्मच हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। अब हम इसमें डालेंगे नमक। इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। मिक्सचर में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार करेंगे। ये देखिए, हमने इसका घोल तैयार कर लिया है। घोल को हमने बहुत ज़्यादा गाढ़ा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाया है। इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब हम पनीर क्यूब्स को इस घोल में डालेंगे और इन्हें अच्छे से कोट करेंगे। कोट करने के बाद हमें इसे ब्रेड क्रम्स में डालना है और ब्रेड क्रम्स से इसे कवर करना है। इसी तरह हमें बाकी सभी को भी करना है। अब हम इन्हें 2 से 3 मिनट तक ऐसे ही रखेंगे, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाए। 2 मिनट हो चुके हैं और पॉपकॉर्न्स भी अच्छे से सेट हो चुके हैं। तो आइए इन्हें तल लेते हैं। तेल हमारा गरम हो गया है। अब हम एक एक करके इसमें पॉपकॉर्न्स डालेंगे। पॉपकॉर्न्स को तलते वक्त गैस की फ्लेम को हमें हाई रखना है। ये देखिए, पॉपकॉर्न बनकर तैयार है। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम इस पर डालेंगे हरा धनिया, हरी मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला। इन सभी को हम अच्छे से मिला लेंगे। पनीर पॉपकॉर्न बनकर तैयार है। अब हम इसको रखते हैं तुलसी का पत्ता, क्योंकि हमारे ठाकुर जी का भोग बिना तुलसी के नहीं लगता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।